एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में गुड्डू नाम का खरगोश और मुनिया नाम की चिड़िया रहते थे। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे और हर दिन जंगल में खेलते थे। एक दिन गुड्डू को एक जादुई गुलाब मिला जो उसकी इच्छाएं पूरी कर सकता था। गुड्डू ने मुनिया के लिए एक सुंदर घोंसला और अपने लिए गाजर का बड़ा बगीचा मांगा। उनकी खुशी देखकर सभी जानवर भी उनकी मदद करने आए। अब सब मिलकर गाजर की पार्टी करते, मस्ती करते और गुलाब की देखभाल करते। सभी जानवर खुश थे और गुड्डू और मुनिया सबसे अच्छे दोस्त बन गए थे।